हेलो स्टूडेंट्स, अगेन आई वेलकम यू ऑल ऑन आवर यूट्यूब चैनल। आई अंकुश कुमार गुप्ता, डन माय एमटेक फ्रॉम आईआईटी रुड़की, करंटली वर्किंग एज असिस्टेंट प्रोफेसर इन एमबीए इंजीनियरिंग कॉलेज। एज यू नो, वी कंडक्टेड फ्री गेट क्लासेस फॉर यू, और इन दिस चैनल वी ऑल्सो प्रोवाइड योर फर्स्ट ईयर कोर्स। इन दिस कोर्स we started your basic civil engineering. This is the fifth lecture. We completed our four lecture. यदि आपको last के चारों lecture में कोई भी problem हो, then you can ask freely. Video start करने से पहले I request to everyone, please follow us on our Facebook channel, Twitter, and subscribe our channel. And like the video and share with your friends. ये अपन last video की बात करते हैं। तो last के चारों lecture में अपने क्या discuss करा था? What is the civil engineering? What is the scope of civil engineering? What is the role of civil engineers for society? Then we discuss about definition of surveying, definition of geoinformatics, and division of that geoinformatics. Then we discuss about the earth, the shape of the earth, the polar axis is less than the equatorial axis. Then we discuss about the plane triangle and equatorial triangle. Then we divide the surveying in two part, plane surveying and geodetic surveying. Then we classified the surveying. We classified the surveying based on the purpose and based on the instrument use. Then we come on the principle of surveying. The principle of the surveying is work from whole to the part, not part to the whole. And second principle is minimum two measurement is required to locate a point, either two angle, either the one angle and the direction, it means angle, either two direction, it depends on the situation and instrument we have. Then we discuss about the plan and map. The plan and map is the way of representation of the information and data we collect from the earth, and we differentiate between the plan and the earth. How to differentiate? Based on the scale. Clear? Then we come on the scale. What is the scale? Scale is the ratio of map distance to the ground distance. Then we discuss what is, how we can represent the scale. We discuss that we can represent the scale in three way: plane scale, representative fraction, and graphical scale. In the plane scale, we can only measure two dimension. In diagonal scale, we can measure three dimension, and in graphical scale, we draw the scale on the map or plan, so that during the time the map and the plan is shrink, and the line on the plane and the ground is shrink in the same ratio, in the same way, in the same pattern as the graphical scale shrunk, so that there is no chance of the error, or we can eliminate the error if we use the map and plane after the shrinkage of the map. Clear? Then we discuss about the type of the scale. Type of the scale: plane scale, diagonal scale, and vernier scale. Representation of the scale is in also two way, three way: engineering scale, representative fraction, and graphical scale. And the type of the scale is plane scale, diagonal scale, and vernier scale. How to read the vernier out the how to the read of the reading on the vernier, we discussed already. In vernier scale, we see the a vertical line, ki where the vertical line is formed. This is the principle of the vernier scale.
Now we discuss about the shrunk scale. I already discussed that what is the shrunk scale. If the with the time the map is shrunk, with the time map is shrunk. If the map is shrunk, if we draw the graphical scale in dead sheet, then the scale is also shrunk with the map or plan in the same ratio. So there is no chance of the error. If यदि अपन ने वहां पर we do not draw the graphical scale on the sheet, then the calculation of the line have a mistake and error. So we discuss how to eliminate that error when we do not draw the graphical scale on the sheet. Then I give the example. This is a line on the map. This is the graphical scale. This is the graphical scale. This is the original scale, original graphical scale, and this is the shrunk graphical scale. A line AB, this is 4x, and this is the shrunk length of the line A dash B dash equal to 4y. If 1 centimeter or x centimeter equal to 100 meter on the map. Graphical scale अपने जो draw करा है यहाँ पर क्या है, x जो meter है वो 100 meter के बराबर है यदि, ठीक है, तो यहाँ पर shrunk हो जाएगा, तो उसके बाद भी y centimeter is also equal to the 100 meter. यदि जब scale shrunk हो जाएगा तो ये portion shrunk हो रहा है, अपन ने इतनी length को यहाँ पर ये जो distance है उसको अपन ने कितना बोल रखा है 100 meter. तो बाद में भी वहां पर ये जो डिस्टेंस रहेगी वो कितनी रहेगी, यहाँ पर 100 मीटर रहेगी. इसका मतलब क्या हुआ कि मैं बोल सकता हूं कि एक x सेंटीमीटर इक्वल टू 100 मीटर ऑन द ग्राउंड, तो लेंथ ऑफ द लाइन AB कितना हो जाएगा यहाँ पर 400 मीटर. इट इज द ओरिजिनल लेंथ. श्रंक हो चुकी है, द स्केल इज ऑल्सो श्रंक, द स्केल इज ऑल्सो श्रंक एंड द लाइन इज ऑल्सो श्रंक. देन नाउ क्या होगा, y सेंटीमीटर इक्वल टू 100 मीटर, the scale shrunk, then y centimeter equal to 100 meter, then a dash b dash equal to kitna aayega yahan par 400 meter, aayega nahi aayega. So this is the advantage of the graphical scale. Kya advantage hai, the line is shrunk from ab to a dash b dash, then this length, only this length ki baat kar rahe apan, only this length is shrunk from x to y, but x and y equal to 100 meter, so there is no chance of the error. So ab yahan par apne original line kitni hai, ground par line kitni hai aur map par kitni hai apne dekh liya, shrunk mein bhi kitni hai. To apan yahan par baat kare, to yahan par yadi main baat karna chahu to main kya ho jayega, yahan par shrunk scale hamara kitna ho jayega. स्केल क्या होता है वहां पर, मैप डिस्टेंस अपॉन ग्राउंड डिस्टेंस. व्हाट इज द मैप डिस्टेंस, x सेंटीमीटर, तो ग्राउंड डिस्टेंस क्या हो जाएगा, 100 into 100 हो जाएगा. इसी तरह वहां पर ओरिजिनल लेंथ, व्हाट इज द ओरिजिनल स्केल, ओरिजिनल स्केल क्या हो जाएगा यहाँ पर, x डिवाइडेड बाई 100 मीटर, दिस इज द सेंटीमीटर, सो इन द रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन बोथ द यूनिट इज इन सेम स्केल, सेम यूनिट. So original scale equal to 100 divided by 100, x divided by 100 into 100. Clear? So we define a factor. Here we define a factor that is known as the shrinkage factor. Clear? तो मैं यहाँ पर लिखना चाहूँ तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, shrunk scale divided by y upon x 100 into 100. ओरिजिनल स्केल इक्वल टू एक्स अपॉन 100 into 100, वी ऑलरेडी डिस्कस. तो यहाँ पर श्रंक फैक्टर क्या हो गया या श्रंक रेशियो क्या होता है, श्रंक रेशियो और श्रंक फैक्टर इक्वल टू द रेशियो ऑफ श्रंक लेंथ टू द एक्चुअल लेंथ. तो श्रंक फैक्टर क्या हो जाएगा यहाँ पर, देखो मैंने लिख भी रखा है, श्रंक फैक्टर और श्रंक रेशियो इक्वल टू द श्रंक लेंथ अपॉन ओरिजिनल लेंथ.
श्रंक लेंथ क्या हो जाएगी यहां पर, व्हाट इज द श्रंक लेंथ, श्रंक लेंथ इक्वल टू एक्स, और श्रंक इज सॉरी श्रंक लेंथ इक्वल टू वाई एंड श्रंक ओरिजिनल लेंथ इक्वल टू एक्स। ठीक है, यहां पर अपन ये भी लिख सकते हैं, यहां पर इफ आई डिफाइन इन अदर वे देन श्रिंकेज रेशियो श्रिंकेज फैक्टर इक्वल टू द रेशियो ऑफ श्रंक स्केल अपॉन ओरिजिनल स्केल, या श्रंक आर एफ अपॉन ओरिजिनल आर एफ। लिखना चाहो तो श्रंक आर एफ क्या है वहां पर, वाई अपॉन 100 इंटू 100। ठीक है, श्रंक आर एफ क्या है, श्रंक आर एफ इक्वल टू वाई अपॉन 100 इंटू 100, ओरिजिनल आर एफ क्या है वहां पर, एक्स अपॉन 100 इंटू 100। तो क्या हो जाएगा यहां पर, ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल आउट, देन वाई अपॉन एक्स इज द श्रंक रेशियो और श्रंक फैक्टर। क्लियर, एनी डाउट? आई थिंक आपका यहां पर क्लियर हो गया होगा व्हाट इज द श्रंक स्केल, व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ द ग्राफिकल स्केल, देन हाउ वी कैन कैलकुलेट द श्रंक लेंथ यूजिंग द ओरिजिनल लेंथ एंड द श्रंक फैक्टर। कि हमारे पास श्रंक फैक्टर है, ओरिजिनल लेंथ है, श्रंक लेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं, या वी कैन कैलकुलेट द श्रंक लेंथ यूजिंग द श्रंक फैक्टर एंड श्रंक लेंथ, वी कैन कैलकुलेट द ओरिजिनल लेंथ यूजिंग द श्रंक लेंथ एंड श्रिंकेज फैक्टर। एम आई क्लियर? नाउ वी डिस्कस अबाउट ए न्यूमेरिकल, एक न्यूमेरिकल लिखे यहां पर, ए एरिया ऑफ द प्लान, ए एरिया ऑफ ए प्लान ऑफ एन ओल्ड सर्वे प्लॉटेड टू ए स्केल टू, प्लॉटेड टू ए स्केल टू, प्लॉटेड टू ए स्केल टू 10 मीटर टू 1 सेंटीमीटर, 10 मीटर टू 1 सेंटीमीटर मेजर्ड नाउ एज 100.2 सेंटीमीटर एज फाउंड बाय प्लैनीमीटर। प्लैनीमीटर क्या होता है, प्लैनीमीटर एक इंस्ट्रूमेंट होता है दैट इज यूज्ड टू मेजर द एरिया, प्लैनीमीटर इज ए इंस्ट्रूमेंट दैट इज यूज्ड टू मेजर द एरिया, द प्लान इज फाउंड टू हैव श्रंक। जो प्लान आपने बनाया था वो बाद में क्या पाया गया, फाउंड टू हैव श्रंक, सो दैट ओरिजिनली 10 सेंटीमीटर लॉन्ग नाउ मेजर्ड 9.7 सेंटीमीटर ओनली। जो 10 मीटर, जो 10 सेंटीमीटर लंबी लाइन थी वो ओनली 9.7 सेंटीमीटर रह गई है। तो then find out shrunk scale and true area of the survey. अब अपन को shrunk scale calculate करना है। shrunk scale क्या होता है, अपन ने पढ़ लिया था अभी। shrunk scale क्या होता है बताओ, shrunk scale क्या हो जाएगा, shrunk scale calculate करना है। shrunk scale क्या होता है, अपन ने पढ़ा, अपन ने shrunk scale से पहले मैं ये बोल सकता हूँ, वहां पर shrunk factor आपने पढ़ रखा है। श्रंक फैक्टर इक्वल टू क्या होता है वहां पर, श्रंक स्केल अपॉन ओरिजिनल स्केल होता है। अब अपन क्वेश्चन में जाते हैं, व्हाट इज द वैल्यू एंड डेटा क्वेश्चन इज गिवन। क्वेश्चन में क्या क्या दे रखा है, फर्स्ट अपन को ओरिजिनल स्केल दे रखा है, व्हाट इज द ओरिजिनल स्केल, ओरिजिनल स्केल दे रखा है 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 10 मीटर, 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 10 मीटर। देन एरिया दे रखा है, अभी एरिया का मतलब नहीं, अपन फर्स्ट क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं। देन द क्वेश्चन इज गिवन, द श्रंक लेंथ इज 9.7 सेंटीमीटर एंड ओरिजिनल लेंथ इज 10 सेंटीमीटर। इट मीन्स श्रंक फैक्टर कैलकुलेट कर सकते हैं, व्हाट इज द श्रंक फैक्टर, श्रंक फैक्टर इक्वल टू द श्रंक लेंथ अपॉन ओरिजिनल लेंथ। पढ़ा है अपन ने अभी फॉर्मूला, देन श्रंक लेंथ क्या हो जाएगा, श्रंक लेंथ इज 9.77 डिवाइडेड बाय 10, बोथ आर इन द सेम यूनिट, इक्वल टू श्रंक स्केल हमको कैलकुलेट करना है, एसएस लिख रहा हूं यहां पर। देन ओरिजिनल स्केल क्या है वहां पर, 1 अपॉन 10 मीटर है, सॉरी 10 मीटर है, तो 10 को क्या लिखता हूं,
टेन इंटू हंड्रेड, तो यहां से हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पर शंक स्केल आ जाएगा। कैलकुलेट करो, यहाँ पर कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पर आपका शंक स्केल आ जाएगा। यहाँ पर आपका क्या जाएगा, यहाँ पर शंक स्केल आ जाएगा। शंक स्केल इक्वल टू जब सोल्व करोगे तो क्या आएगा आपका 9.7 डिवाइडेड बाई 100, ये आपका शंक स्केल आ जाएगा 100। ठीक है, इसको आगे सोल्व करना चाहो तो मैं बोल सकता हूं इसको क्या हो जाएगा 1 डिवाइडेड बाई 1030.93। सोल्व कर सकते हो आप 1030.93 लिख लीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन है, यहां पर श्रंक स्केल हमने कैलकुलेट कर लिया है। अब अपन कैलकुलेट करेंगे यहां पर ट्रू एरिया। ट्रू एरिया देखो कैसे कैलकुलेट करेंगे, ट्रू एरिया एरिया है तो वहां पर क्या जाएगा, इक्वल आ जाएगा, मतलब स्क्वायर आ जाएगा। तो यहां पर क्या हो जाएगा, वही बोलो, शंक फैक्टर इक्वल टू शंक लेंथ की जगह क्या जाएगा यहां पर, शंक एरिया डिवाइडेड बाई ओरिजिनल लेंथ, ओरिजिनल एरिया, सॉरी, श्रंक फैक्टर इक्वल टू श्रंक एरिया अपॉन ओरिजिनल एरिया। ऑब्वियसली इधर एरिया है तो यहां पर क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, वी डिस्कस इन लास्ट लेक्चर। तो यहां पर श्रंक फैक्टर कितना पढ़ा था अपने अभी अभी, श्रंक फैक्टर अपने कितना पढ़ा था 0.97 का स्क्वायर। श्रंक एरिया कितना दे रखा है आपको 100.2 दे रखा है। ठीक है, तो आपका यहां से क्या आ जाएगा, ओरिजिनल एरिया आ जाएगा। कैलकुलेट करोगे तो क्या आएगा, ओरिजिनल एरिया, ओरिजिनल एरिया इक्वल क्या जाएगा 100.2 डिवाइडेड बाई 0.97 का स्क्वायर। ठीक है, तो यहां से आपका ओरिजिनल एरिया जब कैलकुलेट करोगे कितना आएगा, यहां पर 106.49 cm², 106.49 cm², 106.49 cm². लिख लो यहां पर, जिसको भी लिखना है। लिख लीजिए। अब आपने यहां पर अपने डिस्कस कर लिया व्हाट इज द स्केल, श्रंक स्केल क्या होता है। श्रंक स्केल यदि आपने यहां पर जो हमारा स्केल श्रंक हो चुका है, मैप श्रंक हो चुका है, तो उसकी सहायता से आप ओरिजिनल लेंथ ओरिजिनल एरिया कैसे कैलकुलेट करोगे, यह आपने मैथमेटिकली कैलकुलेट कर लिया। ठीक है, अब अपन बात करते हैं, हमारा नेक्स्ट चीज स्टार्ट होती है यहां पर लीनियर मेजरमेंट। नाम से पता लग रहा है लीनियर मेजरमेंट। In this lecture, we discuss about how to measure the length of a line. In this lecture, we only cover about the length measurement. We will not cover about the angle measurement. In this lecture, we only cover of the length measurement, linear measurement. What is the linear measurement? How do we measure the length of a line? How we measure the linear distance of the ground? How we calculate the area with the help of the line?
ये सब के बारे में अपन डिस्कस करेंगे यहाँ पर लीनियर मेजरमेंट चैप्टर में। अब आपको यहाँ पर सामने आपके सामने यहाँ पर दो चीज दिख रही होगी, दिस इज द टेप एंड दिस इज द चैन। यहाँ पर ये टेप है जो आपने जनरली देखा भी होगा और यूज भी करा होगा, एंड दिस इज द चैन एंड दिस इज यूज फॉर मेजरमेंट ऑफ द डिस्टेंस ऑन द ग्राउंड दैट इज यूज बाय द सिविल इंजीनियर्स। इन द पास्ट टाइम अपन बोल सकते हैं इन दिस टाइम वी डू नॉट यूज आइदर टेप और चैन बिकॉज दिस टाइम वी यूज द इलेक्ट्रॉनिक डिस्टेंस मेजरमेंट डिवाइस। क्लियर है? तो हम यहां पर बात करेंगे लीनियर मेजरमेंट। लीनियर मेजरमेंट को यहां पर आई डिवाइडेड द लीनियर मेजरमेंट इन थ्री वे। फर्स्ट इज डायरेक्ट मेजरमेंट कि द डिस्टेंस ऑफ द लाइन वी मेजर डायरेक्टली बाय यूजिंग द इंस्ट्रूमेंट आइदर चैन और द टेप और अदर इंस्ट्रूमेंट। दिस इज द लीनियर डायरेक्ट मेजरमेंट मेथड। इन दिस मेथड वी डायरेक्टली यूज द डिस्टेंस ऑफ द लाइन ए बी मेजरमेंट बाय द ऑप्टिकल मीन्स। इन दिस मेथड वी यूज अदर इंस्ट्रूमेंट दैट यूज द ऑप्टिक्स एज लाइक टैकोमेट्री। मैंने डिस्कस करा था और आप सिविल इंजीनियरिंग में जो भी है जो जिनके पास ब्रांच सिविल इंजीनियर है वो पढ़ेंगे वहां पर टैकोमेट्री के द्वारा। मैंने डिस्कस करा था इन टैकोमेट्री वी यूज द डिस्टेंस फॉर्मूला डी इक्वल टू के एस प्लस सी। इन द टैकोमेट्री वी यूज इन द ऑप्टिकल मीन्स इन द इंस्ट्रूमेंट वी यूज द डिफरेंट लेंस फॉर मेजरिंग द डिस्टेंस। क्लियर? थर्ड मेथड इज इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक मेथड। आई ऑलरेडी डिस्कस इलेक्ट्रॉनिक डिस्टेंस मेजरमेंट। इन दिस मेथड वी यूज टोटल स्टेशन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। टोटल स्टेशन इज ए वन इंस्ट्रूमेंट। देयर इज आल्सो अदर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस व्हिच इज यूज फॉर मेजरिंग द डिस्टेंस ऑफ द लाइन। So I divided the linear measurement in three way: direct measurement, measurement by optical means, and electromagnetic method. Am I clear? तो आपको clear हो गया होगा कि इन तीनों method में difference क्या क्या है? In your first year syllabus, we discuss only about direct measurement. How we measure the distance directly from the past to the present. कि अपन पास्ट में डायरेक्ट डिस्टेंस कैसे मेजर करते थे और प्रेजेंट में अपन डायरेक्ट डिस्टेंस कैसे मेजर करते हैं, इन सब के बारे में डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट डायरेक्ट मेजरमेंट। डायरेक्ट मेजरमेंट में सबसे पहले अपन जो यूज करते थे वो क्या होता था? पैसिंग। व्हाट इज द पैसिंग? जैसे आपने देखा होगा इन द पास्ट वी मेजर द डिस्टेंस ऑफ द ए बी यूजिंग द आवर स्टेप्स। If I measure the distance between the point A and B, then I can say that the distance between the A and B is 100 steps. कि मतलब पॉइंट ए से बी वहां पर 100 स्टेप की डिस्टेंस है, 100 कदमों की दूरी पर है। क्लियर है? बट यहां पर दिस मेथड क्या होगा? टाइम टेकिंग होगा। यदि अपन बात करते हैं इस मेथड के एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है। डिसएडवांटेज पहला क्या हो गया? दिस मेथड इज टाइम टेकिंग। सेकंड मेथड एवरी पर्सन हैव डिफरेंट लेंथ ऑफ हिज पेस और स्टेप्स। एवरी पर्सन हैव डिफरेंट लेंथ ऑफ हिज स्टेप्स की मतलब हो सकता है कि जैसे आपने देखा भी होगा द बॉयज रन और वो फास्टर देन द गर्ल्स। तो वहां पर बोल सकते हो कि यहां पर यदि एक बॉयज और मैन यहां पर ए से बी की डिस्टेंस मेजर कर रहा है तो ही कैन से दैट द स्टेप बिटवीन द ए एंड बी इज 100 स्टेप्स। इफ ए गर्ल्स मेजर द डिस्टेंस बिटवीन द ए एंड बी देन ही कैन से दैट द स्टेप्स बिटवीन द डिस्टेंस बिटवीन द ए एंड बी इज 120 स्टेप्स। इट मीन्स क्या हुआ यहाँ पर? कॉन्ट्रडिक्टी आ गई। एक बोल रहा है 100 स्टेप, दूसरा बोल रहा है 120 स्टेप। इट मीन्स यहाँ पर ये सब क्यों हो रहा है? बिकॉज एवरी पर्सन हैव डिफरेंट लेंथ ऑफ हिज स्टेप्स। सो डेट क्या हो सकता है? अपन यहाँ पर बोल सकते हैं सो डेट वी डू नॉट यूज दिस मेथड इन प्रेजेंट।
क्लियर, क्योंकि यहाँ पर स्टेप सबकी अलग अलग होती है, तो यहाँ पर स्टेप्स अलग अलग होती है। दूसरा डिसएडवांटेज क्या है, जब मैं यहाँ पर ए से बी की डिस्टेंस मेजर कर रहा हूँ, व्हेन आई मेजरिंग द डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी, देन आई कैन फॉरगेट एंड मिस द काउंटिंग एंड कैन मेक द एरर इन काउंटिंग। वहां पर जब अपनी स्टेप काउंट कर रहे हैं तो वहां पर हो सकता है कि मैंने कोई एरर कर दी हो, इट इज ऑल्सो पॉसिबल। मैं यहां पर मैंने कोई एरर कर दी हो, यह भी वहां पर एक पॉसिबिलिटी है। इसीलिए जनरली अपन पैसिंग मेथड को यूज नहीं करते, ओनली रफ मेजरमेंट के लिए अपन बोल सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि वहां पर काउंटिंग में अपन क्या कर रहे हैं, वहां पर मिस्टेक करता है, हमारे दिमाग में कोई और चीज घूम रही है, देन आई तो वहां पर मैं काउंटिंग करते टाइम कोई चीज भूल गया, मतलब नंबर भूल गया, मैं सीधा कहां चला गया, 39 टू सीधा मैं कहां पर चला गया, 49 पर चला गया। आफ्टर 39 वी डायरेक्टली यूज 50, देन वी क्या हो जाएगा यहाँ पर, वी मिस्टेक बाय 10 स्टेप्स, मैंने वहां पर 10 स्टेप्स की मिस्टेक कर दी है, और 10 स्टेप्स वहां पर 10 स्टेप्स एरर इज द बिगेस्ट एरर, बिगेस्ट बोल सकता हूँ, वहां पर बहुत बड़ी एरर है 10 स्टेप। सो वी डू नॉट स्ट्रेस इन माइंड, अपन को वहां पर माइंड पर स्ट्रेस ना आए, एंड वी मेजर द डिस्टेंस, सो वी यूज ए इंस्ट्रूमेंट नोन एज द पैसोमीटर। दिस इंस्ट्रूमेंट काउंट द नंबर ऑफ स्टेप्स, दिस इंस्ट्रूमेंट काउंट द नंबर ऑफ स्टेप्स। हम जितनी स्टेप चल रहे हैं वो स्टेप्स को क्या कर देता है, वहां पर काउंट कर लेता है, बिकॉज द प्रिंसिपल ऑफ दिस इंस्ट्रूमेंट इज बेस्ड ऑन द मूवमेंट ऑफ बॉडी, कि हाउ आवर बॉडी मूव, एंड दिस वर्क ऑन दैट प्रिंसिपल। द शेप ऑफ दिस इंस्ट्रूमेंट इज लाइक रिस्ट वॉच, द शेप ऑफ दिस इंस्ट्रूमेंट इज लाइक रिस्ट वॉच। जैसे आपके मोबाइल में भी आपने देखा होगा, मोबाइल में भी आपके स्टेप्स, आप हेल्थ नाम की एक ऐप आती है, इफ यू यूज द हेल्थ ऐप, और आजकल तो डिजिटल वॉच भी आती है, देन फ्रॉम द यूजिंग द डिजिटल वॉच एंड डिजिटल मोबाइल, देन यू कैन काउंट द स्टेप्स विदाउट स्ट्रेस इन आवर माइंड। Clear? Then this is the pesometer and this is the better than the passing. अब यहाँ पर but one problem is also here. What the problem? This problem is that कि every person have the different length of the steps. So this is also a problematic. So we go for the next method. It is the pedometer. Pedometer is an instrument like a wristwatch. It measure count the steps with the counting of the steps. He multiply is this instrument multiply the number of steps with the average length of steps. क्या करता है यहां पर ये, कि यहां पर पेडोमीटर हमारी सभी प्रॉब्लम को खत्म कर दी है इसने। क्या प्रॉब्लम खत्म कर दी है इसने, कि वहां पर अपन को वहां पर नंबर ऑफ द काउंट भी नहीं करना, और हमारी सबकी लेंथ अलग अलग होती थी, ये क्या करता है वहां पर उसकी लेंथ को क्या कर देता है, वहां पर एवरेज हमारी जो स्टेप्स आती, जैसे अपन पहली स्टेप थोड़ी लंबी चली, उसके बाद अपन थोड़ा छोटा चला, फिर बाद में थोड़ी और स्पीड से चले, बाद में धीमे चल गए, तो दिस इंस्ट्रूमेंट automatically measure the and calculate the average length of the steps and then count the length. How to count? Multiply the number of steps with length of steps, average length of steps. With average length of steps. Clear? I think आपका ये चीज क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट आता है यहां पर ओडोमीटर एंड स्पीडोमीटर। आपने बहुत अच्छे से देखा होगा हमारी गाड़ियों में स्पीडोमीटर लगा होता है, एंड एक ओडोमीटर होता है जो कि हमारे पहिए पर लगा होता है, जिसके और वह पहिया ओडोमीटर क्या करता है, वहां पर
नंबर ऑफ द रिवोल्यूशन को काउंट करता है एंड द लेंथ ऑफ परिधि लेंथ ऑफ पेरीमीटर को देख मेजर करता है एंड स्पीडोमीटर क्या करता है वहां पर मल्टीप्लाई द एंड कैलकुलेट द डिस्टेंस बाय यूजिंग द नंबर ऑफ द रिवोल्यूशन ऑफ द टायर एंड द पेरीमीटर ऑफ द टायर. स्पीडोमीटर क्या करता है वहां पर स्पीडोमीटर मेजर द डायरेक्टली लेंथ ट्रेवल बाय द व्हीकल. हाउ ही ए ओडोमीटर इज अटैच्ड विद द व्हील. द ओडोमीटर मेजर द नंबर ऑफ द रिवोल्यूशन एंड द लेंथ ऑफ द पेरीमीटर एंड स्पीडोमीटर कैलकुलेट द लेंथ बाय यूजिंग द नंबर ऑफ द रिवोल्यूशन एंड द पेरीमीटर ऑफ द टायर एंड इट इज ए टोटली ऑटोमेटिक. So we have no stress on our mind for counting the steps and multiplying that step with our average length. Clear? So next method is chaining. Chaining. In this method, we measure the linear measure. We measure the length of a line by using the chain or tape. In this method, we measure the length of a line by using the chain or tape. Clear? हमने अभी तक यहाँ पर पांच method पढ़े. In all five method, we did not use electronics device. We did not use optical device. So, all the five method is known as the direct measurement. क्लियर. इसीलिए सो डेट आई ऑलरेडी डिवाइडेड द लीनियर मेजरमेंट इन थ्री पार्ट. डायरेक्ट मेजरमेंट इन दिस मेथड इन दिस मेथड वी डिड नॉट यूज ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट वी डिड नॉट यूज इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट. इन ऑल द फाइव मेथड वी डायरेक्टली मेजर द लेंथ ऑफ द लाइन. आइदर दैट मेथड इज पेसिंग pessimeter, pedometer, speedometer and chaining. Now we discuss about the chaining. First of all, we discuss about which instrument is used in the chaining. First instrument is chain. Chain kya hoti hai? Chain is a instrument that is built from galvanized mild steel. That is made from, built from galvanized mild steel. I show the diagram. This is the chain, and this is the chain, and this is made from the galvanized mild steel. And this is the ring. And touch. Clear? And at the outer end of the chain, there is the handle. These are the handles. And the length of the chain is outside of the handle, is from one hand to the outside handle of the other hand. The length of the chain is measured from outside of the one handle to the outer side of the other handle. The length of the chain अपन इस प्रकार मेजर करते हैं कि वहां पर आउटर साइड ऑफ द हैंडल टू द आउटर साइड ऑफ द हैंडल. क्लियर. एंड दिस स्मॉल थिंग्स आई ड्रॉ. दिस इज द लिंक. दिस इज ऑल्सो नोन एज द लिंक. एंड ए चैन कंसिस्ट ए लॉट ऑफ लिंक दैट डिपेंड ऑन द टाइप ऑफ द चैन. वह इस बात पर डिपेंड करता है कि वहां पर कौन सी चेन है, इस बात पर वो डिपेंड करता है. देन यहां पर क्या होता है, ए चेन द चेन द शेप. इफ आई ड्रॉ द चेन शेप डिफरेंटली फ्रीली देन दिस इज द लिंक एंड एवरी लिंक हैज ए रिंग देन अदर लिंक हैज बीन स्टार्टेड दिस टाइप. फ्रॉम डायग्राम यू कैन सी इजिली. नाउ द लेंथ ऑफ द लिंक. The length of the link is the center of a consecutive link. This is the ring, and this is the another ring, and the center distance between these ring is the length of the link. यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैंने अलग से बनाया. यहाँ पर एक रिंग हो गई, ये रिंग है,
यहां से ये लिंक स्टार्ट हो चुका है, अब दूसरी रिंग आ जाएगी, इस तरह से अगला लिंक स्टार्ट हो जाएगा, तो ये भी दूसरी रिंग हो गई। तो यहाँ पर जो लिंक की लेंथ है, लिंक की लेंथ वहां पर सेंटर ऑफ द रिंग टू द सेंटर ऑफ द रिंग के बीच की होती है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर दोबारा यहाँ पर देखते हैं, ये रिंग, ये लिंक हो गया, यहाँ पर ये रिंग हो गई, ये रिंग हो गई, ये लिंक हो गया, यहाँ पर ये रिंग हो गई। तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस बिटवीन द रिंग इज नोन एज द लेंथ ऑफ द लिंक। कंफ्यूज मत होना, ये लिंग है, ये रिंग है, और रिंग के दो कंटिन्यूस रिंग के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, डिस्टेंस ऑफ द लिंक या लेंथ ऑफ द लिंक। क्लियर है, आगे बात समझ में। अब आता है अपन चैन के बारे में, पढ़ लिया चैन में क्या क्या होता है। गैल्वेनाइज्ड माइल्ड स्टील बनी होती है, हैंडल्स होते हैं दोनों तरफ, और इन हैंडल्स के आउटर डिस्टेंस से आउटर डिस्टेंस की जो लेंथ होती है उसको अपन क्या बोलते हैं वहां पर, चैन लेंथ। यहाँ पर लिंक होते हैं बहुत सारे, लिंक कितने होंगे वो डिपेंड करेगा वहां पर टाइप ऑफ द चैन कौन सी है, लिंक की लेंथ कहां से कहां होती है। वहां पर हर कोई लिंक के बाद में एक रिंग होती है, और दो कंसेक्यूटिव रिंग के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसको अपन बोलते हैं लेंथ ऑफ द लिंक। नाउ वी डिस्कस अबाउट द टाइप ऑफ द चैन। फर्स्ट चैन इज मैट्रिक चैन। मैट्रिक चैन इट मींस, मैट्रिक नाम से तला मैट्रिक, इट मींस द लेंथ ऑफ दिस टाइप ऑफ द चैन इज इन मीटर, इन मैट्रिक यूनिट, इन मैट्रिक यूनिट, द लेंथ ऑफ दिस टाइप ऑफ चैन इज इन मैट्रिक यूनिट। क्या अपन बोल सकते हैं द लेंथ ऑफ दिस टाइप ऑफ द चैन इज इन मीटर। क्लियर, जनरली मैट्रिक चैन आर अवेलेबल इन द लेंथ ऑफ 5 मीटर, 10 मीटर, 20 मीटर एंड 30 मीटर। मैट्रिक चैन इज जनरली अवेलेबल इन द 5 मीटर, 10 मीटर, 20 मीटर एंड 30 मीटर। आई शो ए डायग्राम ऑफ 5 मीटर चैन, दिस इज द 5 मीटर चैन, यू कैन रीड एंड सी द पिक्चर, दिस इज द 1 मीटर एंड 2 मीटर, 3 मीटर, 4 मीटर, सॉरी एंड 5 मीटर, सॉरी डायग्राम इज मिस्टेक, डायग्राम हैव सम कंफ्यूजन, डायग्राम इज रॉन्ग, दिस इज द, दिस रिंग इज एक्स्ट्रा, ओके नो प्रॉब्लम, दिस इज द 5 मीटर चैन। नेक्स्ट, दिस इज द, नेक्स्ट इज 10 मीटर चैन, फ्रॉम डायग्राम यू कैन इजिली सी दिस इज द 10 मीटर चैन, 10 मीटर। अब आप यहां पर डायग्राम से देख पा रहे होंगे कि है एट एवरी लिस्ट लेंथ देयर इज ए टैली, देयर इज ए टैली, दिस इज नोन एज द टैली। आल्सो इन द 10 मीटर चैन देयर इज द टैली इज अटैच्ड एट एवरी मीटर लेंथ, एट एवरी 1 मीटर देयर इज ए टैली इज अटैच्ड एट एवरी 1 मीटर। हर एक मीटर पर वहां पर एक टैली अटैच होती है, एंड इन द टैली यू कैन सी दैट देयर इज एम इज रिटन। व्हाट इज द मीन्स ऑफ एम, द मीन्स ऑफ एम इज, इट मीन्स दिस टाइप ऑफ चैन इज मैट्रिक चैन। एम का मतलब क्या है यहां पर, कि यहां पर ये जो चैन है वो कौन सी चैन है, यहां पर मैट्रिक चैन है। अब यू कैन सी फ्रॉम द डायग्राम दैट the shape of the tally at this place is different from the tally at this place, that it means the shape of the tally at every meter length is different। हर कोई मीटर पर जो टैली लगी होती है उसकी लेंथ वहां पर उसकी शेप अलग अलग होती है। तो मैं यहां पर यदि बात करता हूं वहां पर टैली की जो शेप होती है वो क्या क्या होती है, अपन बात करते हैं यदि 1 मीटर पे बात करते हैं तो 1 मीटर पे जो टैली की शेप होती है वो क्या होती है वहां पर, इस तरह की होती है। 2 मीटर पे बात करते हैं तो वहां पर 2 मीटर पे जो टैली की शेप होती है वो इस तरह की होती है, देखो यहां पर अलग अलग है। 3 मीटर पे जो टैली की शेप होती है द शेप ऑफ द टैली एट द 3 मीटर इज डिफरेंट फ्रॉम द 1 मीटर और 2 मीटर।
and the shape of the tallies at the 4 meter is different from the shape of the tally at 1 meter, 2 meter and 3 meter. This is known as the group. This is known as the group. Group cut. Here is no group, one group, two group, three group. And at the 5 meter, there is a circular ring. At the 5 meter, there is a circular ring. Yeah, circular tallies bol sakte ho aap yahan par. Clear? Am I clear? So you can, in the exam, in the examination, the examiner can ask from you that what the shape of the tally at 2 meter or 3 meter in the 5 meter chain. If I discuss about the 10 meter chain, then the shape of the tally at 1 meter and 9 meter is same. And the shape of the tally at 2 meter and the 8 meter is same. And the shape of the tally at the 3 meter and the 7 meter is same. And the shape of the tally at the 4 meter and 6 meter is same. And the 5 is common. So shape of the tally at the 5 meter is this. Clear? So any doubt to anyone? किसी को कोई भी डाउट है कि वहां पर टेली की शेप क्या होती है, कैसे होती है? अब अपन बात करते हैं यहां पर, नेक्स्ट इज 20 मीटर चैन. इन 20 मीटर चैन देयर इज ए रिंग एट एवरी मीटर. हम 5 मीटर की चैन और 10 मीटर की चैन में क्या होता है, वहां पर टेलीज लगी होती है. बट एट इन 20 मीटर चैन एंड 30 मीटर चैन there is the ring, brass ring at every meter length in the place of tallies. Only tally is attached at 5 meter, at each 5 meter. Only tally is attached only at each 5 meter in the 20 meter or 30 meter chain. So you can measure and count the link. And you can go from the ring. Where is the ring? If the distance of A is 2V and one handle is there and here is the one ring, it means this distance is the 1 meter. You do not, in this case, there is no requirement to count the link. You can directly say that this distance is the 1 meter. Why seeing the and counting the brass ring? And by seeing the tallies at that is placed at every 5 meter. So tally होती है 5 meter पर, उसको देखकर भी आप वहाँ पर length बता सकते हो. जो ring होती है उसको देख के बता सकते हो. Clear? अब आता है वहाँ पर कुछ चीजें. यहाँ पर हाँ एक चीज़ बता देता हूँ. 20 in the 20 meter chain there is total 100 link. In 20 meter chain there is 100 link. It means one link कितने का हो जाएगा यहाँ पर? One link equal to 0.2 meter. One link equal to 0.2 meter. There is total 100. 20 meter chain have 100 link. It means one link equal to 0.2 meter. 30 meter chain have 150 link. It means here is also one link equal to 0.2 meter. ठीक है? तो यहां तो इट मींस क्या हुआ, यहां पर मैं क्या निष्कर्ष निकाल सकता हूं? द मैट्रिक इन मैट्रिक चैन द लेंथ ऑफ वन लिंक इक्वल टू 0.2 meter. इट इज एप्लीकेबल फॉर ऑल द साइज ऑफ द मैट्रिक चैन. सो मैं यहां से यदि बात करता हूं द लेंथ ऑफ वन लिंक meter. So, यदि मैं बात करता हूं कि हमारे पास 5 मीटर की चैन है, तो 5 मीटर की चैन में कितने लिंक होंगे बताइए? 5 मीटर की चैन में कितने लिंक होंगे? एक लिंक वहां पर 0.2 मीटर का है. 0.2 मीटर इक्वल टू वन लिंक, देन 5 मीटर इक्वल टू कितना जाएगा? 1/0.2 × 5. सिंपल सा. It means 5 meter chain has 25 link.
एंड 10 मीटर चैन, 10 मीटर चैन क्या हो जाएगा यहाँ पर 50 लिंक, 20 मीटर चैन है 100 लिंक, एंड 50 मीटर चैन, 30 मीटर चैन इक्वल टू 150 लिंक. इट इज इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. 5 मीटर के चैन में कितने होते हैं वहां पर 25 लिंक होते हैं, 10 मीटर की चैन में वहां पर 50 लिंक होते हैं, 20 मीटर की चैन में वहां पर 100 लिंक हो जाएंगे, एंड 30 मीटर की चैन में वहां पर कितने होंगे वहां पर 150 लिंक होंगे. क्लियर? ये मैंने बता दिया इन 20 मीटर चैन एंड 30 मीटर चैन ए ब्रास रिंग आर प्रोवाइडेड एट एवरी मीटर लेंथ एंड टेलीज इज अटैच एट 5 मीटर एट ईच 5 मीटर. नेक्स्ट नेक्स्ट इज द घंटा चैन. It is also made from the galvanized steel, but only difference that these chain have different length. The length of this chain is not in metric unit. The length of this chain is in feet. The length of this chain is 66 feet and 100 links. Next, engineer's chain. Engineer's chain is also in different unit, but not in metric unit. So this chain is not count in metric chain and it is known as engineer's chain because in the past we use engineer's chain for measurement. So the length of this chain is 100 feet and this chain has 100 link. Next is revenue chain. Revenue chain is the length of the revenue chain is 33 feet and 16 link. Clear? Now, second instrument used for linear measurement is tape. Tape is also four types. First is cloth tape. Cloth tape is made from the woolen linen. Linen se bana hota hai and varnish linen and varnished hota hai. Varnish kya hota hai? Jisse ki wah moisture ko resist kar sake because linen se bana hua hai. Linen can absorb the moisture. So we don't want that tape absorb the moisture. So we varnish the tape so that he can resist some moisture. We know that the varnish cannot resist the whole the resistance against the moisture. Next, this is generally 12 to 15 meter wide. Width kitni 12 se 15 mm ki hoti hai. The length generally in market 20 meter. 10 meter, 20 meter, 25 meter, 30 meter tap is available. Cloth tap in the end, where brass ring is attached, the tape and the in, at the end there is the brass ring is attached, and the length of this brass ring is also included in the length of the tape. Next, what is the disadvantage of this tape? First, he easily affected by the moisture. एंड डैम्पनेस एंड श्रंक. जल्दी से क्या करता है, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है, डैम्पनेस को एब्जॉर्ब कर लेता है. इफ यू एब्जॉर्ब द मॉइस्चर अफेक्टेड बाय द मॉइस्चर देन ही श्रंक. नेक्स्ट, ऑब्वियसली क्लोथ का बना हुआ है, देन ही अपन जैसे इसको थोड़ा सा ज्यादा खींचेंगे, स्ट्रेच करेंगे, देन इसकी लेंथ क्या हो जाएगी वहां पर, अल्टर हो जाएगी. वहां पर माना 20 मीटर का टेप है, हो सकता है वो 21 का हो जाए, श्रिंकेज की वजह से वो क्या हो जाए 19 का आ जाए. सो दैट द लेंथ ऑफ दिस टेप कैन अल्टर वाइड स्ट्रेचिंग. नेक्स्ट, इट कैन बी ट्विस्ट एंड टेंगल. ये क्या हो सकता है, जल्दी से ट्विस्ट हो जाता है. आपने देखा भी होगा घरों में यदि कोई कपड़े का टेप होता है तो वो क्या होता है, मुड़ जाता है टाइम के साथ साथ. क्या हो जाता है, मुड़ जाता है, ट्विस्ट हो जाता है. और यदि टेप ट्विस्ट हो गया तो उसको मेजरमेंट में अपन यूज लेंगे, देन देयर इज एरर अकर इन द मेजरमेंट. क्लियर? एंड इट इज ऑल्सो नॉट स्ट्रॉन्ग. यदि आप उसको जोड़ा जोड़ लगा खींच लोगे तो कपड़ा एक तरीके से लीलन है तो क्या हो जाएगा वहां पर, वो टूट जाएगा. इसीलिए जनरली वी डू नॉट यूज द क्लोथ टेप फॉर इंपोर्टेंट वर्क. फॉर रफ मेजरमेंट वी कैन यूज द क्लोथ टेप. नेक्स्ट इज मेटेलिक टेप. मेटेलिक टेप में क्या होता है, वहां पर वही लीलन का बना होता है, बट देयर इज द वार्निश स्ट्रिप.
वहां पर क्या होता है, थोड़ा बहुत ब्रास और कॉपर के वायर होते हैं, ब्रोंज के वायर होते हैं. इफ द लिनन क्लोथ इंक्लूड ब्रास कॉपर एंड ब्रोंज वायर इन इट, देन क्या हो सकता है वहां पर, उससे इसकी जो स्ट्रेंथ है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है. स्ट्रेंथ बढ़ गई तो इसका मतलब उसको अपन इजिली स्ट्रेच नहीं कर सकते, क्योंकि वहां पर क्या हो चुका है, कॉपर आ चुका है, ब्रास आ चुका है, ब्रोंज आ चुका है. सो वी कैन नॉट स्ट्रेच इजिली. क्लियर? सो मैं बोल सकता हूं यहां पर मेटेलिक टैप इज स्ट्रॉन्गर देन क्लोथ टैप. मेटेलिक टैप इज स्ट्रॉन्गर देन द क्लोथ टैप. क्लियर? ऑब्वियसली नॉट इजिली ब्रोकन. दिस इज द डायग्राम ऑफ द मेटेलिक टैप. दिस इज द डायग्राम ऑफ द मेटेलिक टैप. नेक्स्ट इज द स्टील टैप. स्टील टैप इज टोटली मेड फ्रॉम द स्टील. सो दिस टैप टोटली स्टील का बना होता है. इट मीन्स ही कैन नॉट स्ट्रेच, वी कैन नॉट स्ट्रेच द स्टील टैप. इट इज नॉट इजिली ब्रोकन. इट कैन नॉट या इट रजिस्ट द मॉइस्चर. मॉइस्चर को रजिस्ट कर रहा है, मॉइस्चर को इजिली एब्जॉर्ब नहीं कर रहा. इसका मतलब क्या हुआ, ही इज सुपीरियर एंड द मेजरमेंट फ्रॉम स्टील टैप इज सुपीरियर देन द मेटेलिक टैप एंड द क्लोथ टैप. सो वी कैन यूज स्टील टैप इन सुपीरियर एंड क्वालिटी वर्क. And the accuracy of steel tap is more than the cloth tap and the metallic tap. This is the diagram of the steel tap. Clear? You already see the steel tap, metallic tap, cloth tap in your general life. Okay? Next is invert tap. Invert tap is the advanced version of all the tap. Because this tap is made from nickel and steel. The proportion of the nickel is 36% and the proportion of the steel is 64%. The temperature coefficient of the nickel is very less. Temperature coefficient alpha is very less. If the temperature coefficient of the steel if the very less, then the error error or impact of that temperature on the tap is very less, so that we use the invert tap in the work of high precision work. In the high precision work, high precision work क्या हो सकता है, जैसे अपन ने पढ़ा था यहां पर इस लाइन के बेसिस पर ही अपन तीसरे लाइन का क्या करते हैं, वहां पर तीसरे पॉइंट को लोकेट करते हैं. तो दिस लाइन इज नोन एज द बेस लाइन. If मैं बोलूं कि यहां पर ये लाइन के आधार पर ये पॉइंट लोकेट कर रहे हैं, इफ वी हैव एरर इन दिस लाइन देन ऑटोमेटिकली वी द एरर अकर इन द लोकेशन ऑफ द पॉइंट सी. यदि यहां पर इस लाइन में एरर आ गई तो पॉइंट सी के मेजरमेंट में तो ऑटोमेटिकली एरर आ जाएगी. इसीलिए मैं क्या बोल सकता हूं यहां पर कि इस लाइन का मेजरमेंट हमको बहुत अच्छे से करना है, वहां पर हाई प्रिसीजन से करना है, बिकॉज दिस लाइन इज नोन एज द बेस लाइन. सो अब इस लाइन के मेजरमेंट के लिए मैं क्या बोल सकता हूं, वहां पर अपन को क्या चाहिए, वहां पर हाई एक्यूरेसी हाई प्रिसीजन की रिक्वायरमेंट. इसीलिए बेस लाइन के मेजरमेंट के लिए आप कौन सा टेप यूज करते हो, ना तो क्लोथ टेप यूज करते हो, ना वहां पर स्टील टेप यूज करते हो, ना वहां पर मेटेलिक टेप यूज करते हो, वहां पर कौन सा टेप यूज करते हो, वहां पर इनवर्ट टेप यूज करते हो. क्लियर? वेरी लो थर्मल कोएफिशिएंट. अपन यहाँ पर इसका डायग्राम देखना चाहे तो ये इसका डायग्राम है. इसकी विड्थ भी जो होती है वो क्या होती है, बहुत पतला होता है. क्लियर? यहाँ पर नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या आता है, एरो. एरो किसका बना होता है, स्टील का बना होता है. यहाँ पर एरो, यदि अपन एरो की बात करते हैं तो एरो, ये एरो होता है. इसका जो डायमीटर होता है वो कितना होता है, वहां पर 4 mm होता है. इसकी जो जनरली जो लेंथ होती है वो 25 से 50 डायमीटर होती है, लेकिन हमारा IS कोड इंडियन स्टैंडर्ड कोड जो होता है वो कितना प्रीफर करता है, वहां पर 40 सेंटीमीटर को प्रीफर करता है. द बॉटम पोर्शन जो होता है वो क्या होता है, शार्प होता है. शार्प क्यों होता है, बिकॉज अपन जमीन में सर्वे करते हैं, अर्थ पर सर्वे करते हैं, जिससे कि एरो जमीन पर इजिली गाड़ सके. अब एरो कहां पर गाड़ा जाता है, कब गाड़ा जाता है, कब फिक्स करा जाता है, वो सब चीज अपन जब चैनिंग और रेंजिंग पढ़ेंगे उस समय सीख लेंगे. जो टॉप पोर्शन होता है वो क्या होता है, यहाँ पर राउंडेड होता है. राउंडेड क्यों बनाया जाता है, बिकॉज अपन उसको इजीली हाथ में अपन पकड़ सके, जिससे कि अपन उसको क्या कर सके, इजीली हाथ में पकड़ सके.
क्लियर। नेक्स्ट आता है पैक। अब बात करते हैं, मैंने यहां पर कोई सर्वे कर रहे हैं, जैसे अपन ये ग्राउंड की सर्वे कर रहे हैं ए से बी, ठीक है, तो अपन को हो सकता है यहाँ पर इस तरह अपन को सर्वे करनी पड़े। जनरली अपन इस तरह सर्वे करते नहीं है। अपन माना कि यहाँ पर सर्वे कर रहे हैं ए से बी की, ठीक है, हमको यहाँ पर कुछ इंटरमीडिएट पॉइंट डिसाइड करने होते हैं, और ये हमारा क्या है, मेन स्टेशन है, मेन स्टेशन है। तो मेन स्टेशन पर अपन क्या लगा देते हैं, वहां पर पैग लगाते हैं। पैग क्या होता है, वहां पर वुडन का बना होता है। पैग क्या होता है, वहां पर वुडन का बना होता है, जो कि अपन मेन स्टेशन पर लगाते हैं। जैसे दूसरा और एग्जाम्पल देना चाहूं, माना कि ये ग्राउंड है, अपन को ये ग्राउंड की सर्वे करनी है, तो दीज स्टेशन इज नोन एज द मेन स्टेशन, और इन स्टेशन का यूज अपन फ्यूचर में भी कर सकते हैं। सो वी यूज द पैग टू आइडेंटिफाई द मेन स्टेशन। यदि यहां पर इंटरमीडिएट स्टेशन आपको बनाना होता है, सेलेक्ट करना होता है, किसी भी वजह वो क्या वजह हो सकती है वो अपन आगे डिस्कस करेंगे, उन स्टेशन पर अपन क्या करते हैं, वहां पर एरो यूज करते हैं। बट यहाँ पर जो मेन स्टेशन है, मेन स्टेशन अपन क्या करते हैं, वहां पर पैग यूज करते हैं। अब आता है पैग क्या होता है। पैग वुडन का बना होता है, इज यूज टू मार्क द पोजिशन ऑफ द स्टेशन, ठीक है, टिम्बर का बना होता है। ये क्या होता है, स्क्वायर होता है, टॉप जो होता है इसका स्क्वायर होता है। डायग्राम भी यहाँ पर शो कर देता हूं मैं, इसका जो टॉप होता है यहाँ पर ये स्क्वायर होता है, ये जनरली वहां पर 2.5 सेंटीमीटर से 3 सेंटीमीटर का होता है। इसकी जो लेंथ होती है वो जनरली कितनी होती है, वहां पर 15 सेंटीमीटर के आसपास होती है। क्लियर। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट होता है यहाँ पर रेंजिंग रोड। रेंजिंग रोड क्या होती है, यहाँ पर मैं पहले डायग्राम दिखा देता हूं आपको। रेंजिंग रोड ये होती है, रेंजिंग रोड क्या होती है यहाँ पर, जैसे अपन यहाँ पर ये हमारा पॉइंट है ए, यहाँ पर ये बी है, तो ऑब्वियसली इनकी डिस्टेंस यदि ज्यादा है तो ए से बी अपन को सीधा आंखों से नहीं दिखता है, तो अपन ए पर रेंजिंग रोड लगा देते हैं और बी पर रेंजिंग रोड लगा देते हैं। और रेंजिंग रोड यहाँ पर क्या होगी, इसकी लेंथ ज्यादा होगी, विजिबिलिटी हमारी क्या हो चुकी है, बढ़ चुकी है। तो टू इंक्रीज द विजिबिलिटी अपन क्या करते हैं, वहां पर रेंजिंग रोड यूज करते हैं। रेंजिंग रोड का एक और पर्पज होता है, माना कि मेरे को एक इंटरमीडिएट पॉइंट डिसाइड करना है, आपको ए बी लेंथ मेजर करनी, तो जो इंटरमीडिएट पॉइंट है वो इसी लाइन में होना चाहिए, इंटरमीडिएट पॉइंट यहाँ पर नहीं होना चाहिए। मतलब यदि मैं इंटरमीडिएट पॉइंट सेलेक्ट कर रहा हूं तो इंटरमीडिएट पॉइंट शुड बी लीनियर विद द ए एंड बी। तो इसके लिए अपन क्या करते हैं, वहां पर रेंजिंग रोड का यूज करते हैं कि यहाँ पर भी एक रेंजिंग रोड लगा दिए। तो यहाँ पर अपन ने तीन जगह रेंजिंग रोड लगा दी है, तो हमको क्या होगी, ग्राउंड की विजिबिलिटी इंक्रीज हो चुकी है। तो टू इंक्रीज द विजिबिलिटी ऑफ द ग्राउंड वी यूज द रेंजिंग रोड। रेंजिंग रोड की यदि अपन बात करते हैं तो रेंजिंग रोड जनरली 2 मीटर या 3 मीटर की होती है। इसके बॉटम पर वही हैवी आयरन लगा होता है। क्यों लगा होता है, जिससे कि अपन उसको जमीन पर फिक्स कर सके। यहाँ पर जो रेंजिंग रोड होती है वो अल्टरनेट या तो व्हाइट रेड कलर से पेंटेड होती है, या वहां पर देखो यहाँ पर ब्लैक एंड व्हाइट कलर से पेंटेड होती है, या वहां पर रेड एंड व्हाइट कलर से, अपन ने जो शो कर रखा है वहां पर रेड एंड व्हाइट कलर का शो कर रखा है। ये भी हो सकता है कि वहां पर जो पेंटेड है वो क्या हो जाए, वहां पर ब्लैक पेंटेड व्हाइट पेंटेड हो सकता है। रेंजिंग रोड ये भी हो सकती है कि वहां पर अल्टरनेट ब्लैक पेंटेड व्हाइट पेंटेड देन रेड पेंटेड रेड कलर, इस तरह भी हो सकता है। तो वो आपकी सुविधा के ऊपर, ऐसा कोई फिक्स नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये फिक्स है कि तीन कलर यूज करते हैं, ब्लैक रेड एंड व्हाइट, अदर कलर जनरली अपन यूज नहीं करते हैं। जो अब यहाँ पर जो रेंजिंग रोड होती है यहाँ पर, ये वहां पर ऑक्टोगोनल शेप में या सर्कुलर शेप में भी हो सकती है, सर्कुलर भी हो सकती है और ऑक्टोगोनल भी हो सकती है, दोनों तरह से हो सकती है, ठीक है। कभी कभी अपन को क्या होता है, विजिबिलिटी और ज्यादा बढ़ानी होती है। यदि मेरे को विजिबिलिटी यदि और ज्यादा इंक्रीज करनी होती है तो मैं इसके ऊपर एक फ्लैग लगा देता हूँ, झंडा लगा देता हूँ। द फ्लैग विल बी इन रेड व्हाइट एंड येलो कलर। द फ्लैग विल बी रेड व्हाइट एंड येलो कलर। व्हाई? बिकॉज द विजिबिलिटी ऑफ द येलो रेड कलर इज मोर देन द ब्लैक कलर। क्लियर है। नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट एंड द लास्ट इंस्ट्रूमेंट दैट वी यूज इन द डायरेक्ट मेजरमेंट इन द चेनिंग मेथड इज प्लम्बोग। प्लम्बोग इज यूज दैट दिस इज द इंस्ट्रूमेंट टू ड्रॉ द पॉइंट या टू डायरेक्ट द वर्टिकल लाइन। वर्टिकल लाइन को ड्रॉ करने के लिए, या हमारा जो पॉइंट है उसको वहां पर वर्टिकली ग्राउंड पर ट्रांसफर करने के लिए,
प्लम्बो आपने देख रखा होगा, मैं यहाँ पर प्लम्बो आपको दिखा देता हूँ, ये प्लम्बो होता है। तो प्लम्बो क्या होता है, अपन धागा पकड़ेंगे तो ये क्या होगा, ग्रेविटी की डायरेक्शन में ही जाएगा, बिल्कुल ये नहीं होगा कि आड़ा जा रहा है इस तरह, ठीक है, इंक्लाइन ही जाएगा, हमेशा कहाँ जाएगा, ग्रेविटी की डायरेक्शन में वर्टिकल जाएगा। तो कोई पॉइंट हमारा यहाँ पर है और ये हमारा ग्राउंड है, तो इस पॉइंट को ग्राउंड पर ट्रांसफर करना है, तो ग्राउंड पर ट्रांसफर करने के लिए अपन क्या करते हैं, वहां पर प्लम्बो यूज करते हैं। This instrument is very useful in the centering, in the theodolite, compass and plane table. Clear? तो ये सब क्या थे इंस्ट्रूमेंट जो कि अपन चैनिंग में यूज लेते हैं। यदि आपको जो भी पढ़ाया उसमें कोई भी कंफ्यूजन है, देन यू कैन आस्क क्वेश्चन इन कमेंट बॉक्स एंड यू कैन ज्वाइन आवर टेलीग्राम ग्रुप। और जो लोग अभी तक अभी नए हैं, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड अपने फ्रेंड को शेयर करें, जिससे कि आप अपनी कंपटीशन एग्जाम में और कॉलेज एग्जाम में ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट उठा सको विदाउट गिविंग एनी मनी। क्लियर? ओके, थैंक यू एवरीवन।